हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए। सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए जुड़े हमारे साथ। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए, जब बात करने जा रहे हैं बिहार एसएससी की जो इंटर स्तरीय जो परीक्षा हुई थी, और उसके बाद जो है कि मेंस हुआ। मेंस के बाद फिर टाइपिंग की बारी थी। ऑलरेडी टाइपिंग का जो शेड्यूल 12 जुलाई से शुरू होने की बात कही गई थी, और अब जाके जो है, अब से कुछ ही देर पहले जो है कि इसका शेड्यूल जो है बिहार स्टाफ सिलेक्शन के जो ऑफिशियल वेबसाइट है bssc.bihar.gov.in पर जो है कि वो पूरा शेड्यूल, पूरा नोटिस जो है कि वो जारी कर दिया गया है। उसमें कितना कितना कब कब एग्जाम्स है, कब कब कहाँ कहाँ सेंटर वगैरह सभी कुछ सूचना वहां पर दी गई है। तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए इसके सबसे पहले नोटिस बोर्ड को खोलते हैं। तो जस्ट आज के ही डेट में यानी 8 जुलाई को यहाँ पर आप देख सकते हैं इम्पोर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट फॉर, ये आपका कॉम्पिटिटिव या मेंस एग्जाम 2014 की वैकेंसी है। और भगवान की कृपा से अभी 2021 में चल रही है। इनकी उम्र तो लंबी है, लेकिन शायद इनके जो कैंडिडेट्स हैं उनकी भी उम्र लंबी हो जाए, अगर ये अपने अंजाम तक ये एग्जाम पहुंच जाए। काफी ही मतलब यूनिक एग्जाम इसको कर सकते हैं। इट इज द बेस्ट एग्जाम्पल। ठीक है, यूनिकनेस का एक बेस्ट एग्जाम्पल है। तो कोई नहीं, अब तो हमें अपने सिस्टम से ही लड़ना है, भिड़ना है, जो भी है। तो चलिए इस नोटिस को जैसे ही खोलते हैं, तो नोटिस जैसे ही खुल गया उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ विज्ञापन संख्या है कि मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार जो न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि टंकन परीक्षा जो है कि दिनांक 13 जुलाई से 17 जुलाई तक आयोजित की जाएगी। यानी 13, 14, 15, 16, 17 यानी कि 5 दिन आपकी जो है, 5 दिन में आपके जितने भी कैंडिडेट्स हैं सभी के जो है कि टाइपिंग टेस्ट ले ली जाएगी। ठीक है, और इसका विस्तृत कार्यक्रम जो है कि ऑलरेडी इस पर अपलोडेड किया गया, ऐसा लिखा है, वो हम नीचे दिखाते हैं। आगे जो निर्देश दिया गया है कि आप लोग जो है कि अपने साथ मुख्य परीक्षा हेतु जो प्रवेश पत्र होगा उसको, और एक पहचान पत्र जो है आपको, कोई भी आधार, पैन कार्ड, वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस, कुछ भी आप जो है कि उसको लेके उपस्थित होइएगा। जो अपना टाइम है उसके टाइम पर, और टाइपिंग टेस्ट के लिए सुनिश्चित कीजिए उपस्थिति को। और उसके बाद है कि अपना लेटेस्ट अपडेट के लिए विजिट करते रहिए, इन्होंने ये लिखा है। उसके बाद लिखा है अभ्यर्थियों को परीक्षा है तो निर्धारित समय से 1.5 घंटा पहले जो है कि केंद्र पर पहुंचना अनिवार्य है। परीक्षा प्रारंभ होने के आधा घंटा बाद, आधा घंटा पूर्व परीक्षा केंद्र का गेट बंद कर दिया जाएगा। यानी कि जो टाइम आपको अलॉट किया गया है उस टाइम के हाफ आवर जो पहले आपके जो है कि आपको गेट बंद कर दिया जाएगा। उसको किसी भी प्रकार की अनुमति नहीं होती है, जो कि ऑलरेडी सबका वही होता है। ठीक है, तो ये मेन इंस्ट्रक्शन था आपको जो है कि वो आपको मुख्य परीक्षा का जो प्रवेश पत्र है वो, और वोटर आईडी या कुछ भी एक पहचान पत्र लेके जाना है। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखिए पूरा शेड्यूल जो है कि यहाँ पर आपके जारी कर दिया गया है। ठीक है, इसको देखिए, यहाँ पर आपका सीरियल नंबर है, पूरा रोल नंबर दिया गया है, टेस्ट डेट कब है, कौन सी डेट में आपका मतलब एग्जाम होना है, टाइपिंग की शिफ्ट कौन सी होगी वो दिया गया है, टाइमिंग क्या होगा। तो जो थर्ड शिफ्ट होगी वो 2 से 3 रखा है इन्होंने। और टेस्ट सेंटर यहाँ दिया है आपका नाम। ठीक है, आयन डिजिटल जोन, यानी कि ये जो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराई जा रही है, यानी कि टीसीएस के द्वारा जो है कि आपको ये पूरा जो है टाइपिंग टेस्ट जो है कि कंडक्ट करवाई जाए। आपको पता है टीसीएस अभी लगभग सभी एग्जाम्स को तो वही कंडक्ट करवा रही है। तो यहाँ भी जो है कि ये पूरा जिम्मा जो है कि टीसीएस को ही मिला है कि आयन डिजिटल जोन पाटलिपुत्रा, यहाँ टेस्ट सेंटर का नेम है, और यहाँ जो है आपका फुल एड्रेस दिया हुआ है कि कैसे आपको पहुंचना है। तो ये देख लीजिए, पीएनएम मॉल के पास में एरिया है, नियर मतलब बोल दिया गया है, आपको खोजने में दिक्कत नहीं होना चाहिए। ठीक है, इस तरह से देखिए पूरा जो है कि आपका शिफ्ट वाइज दिया गया है। यहाँ शिफ्ट शिफ्ट 3 है, और ये पूरे शिफ्ट 3 ही में ही है। इसमें एक एक करके लगता है शिफ्ट वाइज जो है यहाँ पर दिया गया है। और इस तरह से आप देखेंगे तो पूरा आपका लगता है पूरा एग्जाम शिफ्ट 3 में ही रखा गया है, शायद 2 से 3 में ही, क्योंकि ऐसा दिख रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है। लगभग जितने भी अभी तक पीडीएफ देख रहा है उसके थोड़ा नीचे आ जाइए, तब पता चलेगा कि और भी शिफ्ट है। हाँ, शिफ्ट 4 भी है, मतलब 4 शिफ्ट में मेरे हिसाब से होना होगा।
शिफ्ट 4 भी दिख रहा है। और भी नीचे आ जाइए, और भी नीचे आ जाइए, और भी नीचे आ जाइए। 1 भी है, ठीक है, शिफ्ट 1 है, 2 है, 3 है, 4 होगा मेरे हिसाब से। मतलब 4 शिफ्ट में जो है कि आपको फर्स्ट शिफ्ट 9 से 10 हो जाएगी, उसके बाद अगली मुझे लगता है 11 से 12 होगा, फिर 2 से 3 होगा, और फिर 3 से 4 मेरे हिसाब से ऐसा ही कुछ टाइम रखा गया है। शिफ्ट 2 आपकी 11:30 से 12:30 होगी। शिफ्ट 4 जो है कि 4:30 से 5:30 के आसपास जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। और टोटल कैंडिडेट्स जो इसमें अपियर हो रहे हैं वो देखिए 45,758, यानी 45,758 कैंडिडेट्स जो हैं कि टाइपिंग टेस्ट में जो है कि बुलाए गए हैं। तो आप सभी लोग, जो लोग भी अपियर होने जा रहे हैं, उन सबों को मैं अभी से ही आपको बेस्ट ऑफ लक दे रहा हूँ। अभी आपके पास समय बस रह नहीं गया, मात्र 4 दिन देखे जाए। आज को अगर छोड़ दे तो 9, 10, 11, 12 4 दिन है, और 13 को तो आपका एग्जाम स्टार्ट ही है। तो काफी अच्छी से आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। जो भी फॉन्ट्स वगैरह सुझाए गए हैं, सारा कुछ उस पर आपको बेहतर प्रैक्टिस होना ही चाहिए, क्योंकि जैसे ही मेंस का रिजल्ट दिया तब से ही लोग टाइपिंग पर जो है कि फोकस किए हुए हैं। तो अपना एक्यूरेसी सबसे मेंटेन करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि स्पीड। स्पीड से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपको टाइपिंग में जो है कि एक्यूरेसी मेंटेन करना। तो वो चीज आपको जो है कि एग्जाम में जो है कि सफलता दिलाने में मदद करती है। टाइपिंग स्पीड जो है कि महत्वपूर्ण तो है, ऐसी नहीं है कि टाइपिंग स्पीड महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन आपका टाइपिंग टेस्ट में सबसे इम्पोर्टेंट होता है एक्यूरेसी। क्योंकि आज के डेट में सभी एग्जाम्स के जो है कि जो मतलब कॉपी चेक करने के रूल अलग अलग होते हैं। कहीं पर रूल कुछ होता है, कहीं पर रूल कुछ हो, जैसे एसएससी वगैरह में या और भी किसी एग्जाम में ऐसा होता है कि अगर आपने कुछ फिक्स कर दिए मिस्टेक, सपोज अगर आपने 10 मिस्टेक किए, एक मतलब आपको एग्जांपल बता रहा हूं, अगर आपने 10 मिस्टेक किए तो उस केस में आपका कॉपी ही नहीं चेक होगा, इट मींस कॉपी ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसी तरह से हर एग्जाम का जो है कि अपना अपना जो है कि एक परफॉर्मेंस सेट होता है, उस हिसाब से जो है कि आपकी कॉपी जो है कि चेक होती है, मतलब टाइपिंग हो जाने के बाद। अभी अभी देखिए सीएचएसएल का ही जो टाइपिंग अभी उसका भी सॉरी टाइपिंग हो के रिजल्ट आया, तो उसका भी जो था इशू था कि डेटा को कुछ प्रॉब्लम हो गया था, डेटा कुछ फंस गया था, इसीलिए मतलब ऐसा लोग बता रहे हैं कि जो 2018 की सीएचएसएल थी एसएससी की, काफी लेट हो गया इसका रिजल्ट आने में। तो इसमें बहुत बारीकी से आपको देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। काफी इंपॉर्टेंट होता है टाइपिंग। टाइपिंग के बाद तो मोस्टली जो है कि आपका फाइनल सिलेक्शन की ओर ही बढ़ेगा, फाइनल मेरिट ही बन जाएगी। तो आप सबों को अभी से अग्रिम शुभकामनाएं कि आप लोग का टाइपिंग बेहतर हो, अच्छा हो, और आप लोग जरूर अपना एक सीट कंफर्म करेंगे जो भी मेरिट में जब बनेगा उसके आधार पर। ठीक है, तो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बेस्ट ऑफ लक।